हेलो दोस्तों, अगर आप भी रेलवे में टीसी यानी कि टिकट कलेक्टर बनना चाहते हो तो आपको रेलवे का एक फॉर्म अप्लाई करना होगा एनटीपीसी का। एनटीपीसी का फॉर्म 2 लेवल पे अप्लाई होता है, 12th लेवल और ग्रेजुएशन लेवल। अगर आप 12th लेवल का फॉर्म अप्लाई करते हो तो उसमें एक पोस्ट होती है सीसीटीसी, उसी से टीसी बनते हैं। और ग्रेजुएशन लेवल से अप्लाई करते हो तो उसमें सीनियर सीसीटीसी बनते हैं, यानी कि सीनियर टिकट कलेक्टर। तो अगर आप भी रेलवे में टिकट कलेक्टर बनना चाहते हो, लड़का हो या लड़की हो, तो फॉर्म अप्लाई करिए, बहुत अच्छी पोस्ट है।